नमस्कार। गीतांजलि के इस नए एपिसोड में सभी देखने वालों का स्वागत है। पिछले सप्ताह की तरह आज फिर आई हूँ कवि गुरु के सृजन रस के आनंद की एक नई धारा के साथ। जीवन का सर्वश्रेष्ठ समय यानी यौवन, जिसकी जय गाथा का वर्णन पृथ्वी के तमाम बड़े कवियों साहित्यकारों ने किया है। यौवन जिसका अर्थ ही है नियम तोड़ना। यौवन तो अपना अनुशासन स्वयं ही तय करता है, और जो दूत है इस यौवन का, उसकी रग रग में व्याप्त है एक उदामता। वो अपार ऊर्जा का एक अनुपम प्रकाश है। वो फूल बनकर खिल रहा है डालियों पर, कौंध रहा है मेघों पर बिजली बनकर। वो तो परहित में बिना सोचे गहरे सागर में भी कूद पड़ने को सदा है तत्पर। चंचल हम हैं अद्भुत, हम हैं नए यौवन के ही दूत। हम हैं चंचल हम हैं अद्भुत, हम हैं नए यौवन के ही दूत। हम तोड़े सीमाएं, हम सब अशोक वन की लाली में रंग जाए। हम तोड़े सीमाएं, हम सब अशोक वन की लाली में रंग जाए। झंझा के बंधन टुकड़े हैं करते। हम हैं विद्युत, हम हैं चंचल, हम हैं अद्भुत, हम हैं नए यौवन के ही दूत। हम हैं चंचल, हम हैं अद्भुत, हम हैं नए यौवन के ही दूत। हम करते हैं भूल गहरे जल में, कूदे जूझे पाए गुल। हम करते हैं भूल, हम करते हैं भूल गहरे जल में, कूदे जूझे पाए गुल। हम करते हैं भूल। जहाँ बुलावा हो जीवन मृत्यु आंधी, जहाँ बुलावा हो जीवन मृत्यु आंधी, हम हैं प्रस्तुत, हम हैं चंचल, हम हैं अद्भुत। हम हैं नए यौवन के ही दूत। हम करते हैं भूल गहरे जल में, कूदे जूझे पाए कुल। हम करते हैं भूल, हम करते हैं भूल गहरे जल में, कूदे जूझे पाए कुल। हम करते हैं भूल। जहाँ बुलावा हो जीवन मृत्यु आंधी, जहाँ बुलावा हो जीवन मृत्यु आंधी, हम हैं प्रस्तुत, हम हैं चंचल, हम हैं अद्भुत, हम हैं नए यौवन के ही दूत। हम हैं चंचल, हम हैं अद्भुत, हम हैं नए यौवन के ही दूत। इस गीत में यौवन के आवेग, उत्साह का मनोहर चित्रण है। जब दुनियावी चीजें मन में जरा भी आकर्षण पैदा नहीं करती, तब इच्छाएं तो उसके पीछे भागती हैं, जिसका मिलना आसान नहीं बल्कि असंभव सा है। संसार के बाजार में जो कुछ भी उपलब्ध है, वो सब नितांत प्रयोजनहीन है। वो तो उसे ना मिलने वाले के पीछे ही अपना जो कुछ भी है वो सब खो दे तो भी उसे बिल्कुल दुख नहीं। वो तो बस मदहोश सा, बेचैन सा उसी असंभव के पीछे भाग रहा है, इस बात से बेपरवाह कि कौन क्या कहता है। उसे तो जो चाहिए बस वही चाहिए। उसकी धुन में ही सुध-बुध खोकर यहां वहां भागने में ही उसका सुख है।
सब जो भी कहो भाई, मैं तो सोन हिरन चाहूं। मनोहरन चपल चरण सोन हिरन चाहूं, मैं तो सोन हिरन चाहूं, मैं तो सोन हिरन चाहूं। तुम सब जो भी कहो भाई, मैं तो सोन हिरन चाहूं। मनोहरन चपल चरण सोन हिरन चाहूं, मैं तो सोन हिरन चाहूं, मैं तो सोन हिरन चाहूं। तुम सब जो भी कहो भाई, मैं तो सोन हिरन चाहूं। वो तो चकित फिरे ओझल होए, वो ना बांधा जाए, वो न धरा जाए, ढेले भागे नैन भरम जाए। वो तो चकित फिरे ओझल होए, वो ना बांधा जाए, वो न धरा जाए, ढेले भागे नैन भरम जाए। मैं तो यूं ही पीछे पीछे धाऊं, पाऊं या ना पाऊं, मैं तो अपनी ही धुन रहबन में बेचैनी में धाऊं। मैं तो सोन हिरन चाहूं, मैं तो सोन हिरन चाहूं। तुम सब जो भी कहो भाई, मैं तो सोन हिरन चाहूं। मनोहरन चपल चरण सोन हिरन चाहूं, मैं तो सोन हिरन चाहूं, मैं तो सोन हिरन चाहूं। तुम सब जो भी कहो भाई, मैं तो सोन हिरन चाहूं। मिले जो भी हाथ में सब उसी से घर भरो, जो मिल न पाए उसकी लगन लागी काहे मुझे। तुम मिले जो भी हाथ में सब उसी से घर भरो, जो मिल न पाए उसकी लगन लागी काहे मुझे। मैंने खोया अपना जो कुछ था ना है जो उसी झोंके, मेरी पूंजी जाए तुम सोचो मैं मरूं शोक उसी के। मैंने खोया अपना जो कुछ था ना है जो उसी झोंके, मेरी पूंजी जाए तुम सोचो मैं मरूं शोक उसी के। मैं तो हूँ सुखी मुख पे हंसी, दुख नहीं पाऊं, मैं तो अपनी ही धुन रहबन में बेचैनी में धाऊं। मैं तो सोन हिरन चाहूं, मैं तो सोन हिरन चाहूं। तुम सब जो भी कहो भाई, मैं तो सोन हिरन चाहूं। मनोहरन चपल चरण सोन हिरन चाहूं, मैं तो सोन हिरन चाहूं, मैं तो सोन हिरन चाहूं। तुम सब जो भी कहो भाई, मैं तो सोन हिरन चाहूं। वर्ष 1916 कवि गुरु ने अमेरिका प्रवास के दौरान एक पत्र में लिखा, शांति निकेतन को विश्व के साथ भारत के योग का सूत्र बनना होगा, जहां सभी जातियों के मनुष्य की चर्चा का केंद्र स्थापित करना होगा। स्वजातीय संकीर्णता का युग समाप्त हो रहा है। भविष्य के लिए जिस विश्व जाति के महामिलन के यज्ञ की प्रतिष्ठा हो रही है, उसका प्रथम आयोजन इस बोलपुर में ही होगा। कोलकाता की कांग्रेस अधिवेशन के लिए रविंद्रनाथ जी को गीत लिखने को कहा गया। उन्होंने लिखा, आम्रा मिले छी आज मार डाके, यानी हम इकट्ठा हैं आज मातृभूमि की पुकार पर। उपस्थित सभी के अनुरोध पर कवि जी ने यह गीत स्वयं गाकर सुनाया, जिसे सुनकर सभी मंत्रमुग्ध हो गए, क्योंकि उस समय रविंद्रनाथ जी की आवाज में उनका ही रचित गीत सुनना एक विशेष अनुभूति थी। अपनी विशिष्टता के बावजूद गुरुदेव ने कभी भी खुद को आम लोगों से दूर नहीं रखा, बल्कि वो हमेशा उनके नजदीक रहे। उनके सपनों को, उनके संघर्षों को अपने जीवन से, अपनी रचनाओं से जोड़ा। अगले गीत में एक विशेष नजरिए से शक्ति या यौवन के प्रवाह का दृश्य है। कवि गुरु के इस गीत में जहां हम देखते हैं कि किस तरह जो शक्ति कभी बेपरवाह मनमाने ढंग से बढ़ती चलती है, वही किसी सामाजिक आदर्श की कल्पना के प्रति जब समर्पित होती है तब बढ़ जाती है समान रूप से। तब राज के नियम जनता की चाहत के अनुसार होते हैं। राज्य का शासन
आम जनता की आकांक्षाओं के अनुरूप होता है। समाज में, देश में एक चेतना विकसित होती है, सजग होने की चेतना, पराये को अपनाकर साथ चलने की चेतना। और तब हर एक को ऐसा लगता है कि वो अपना निर्णायक, अपना शासक, अपना राजा स्वयं ही है। सभी राजा राज में हमारे राजा के, वरना कैसे मिलना होता सबका राजा से। हम हैं सभी राजा, हम हैं सभी राजा राज में हमारे राजा के, वरना कैसे मिलना होता सबका राजा से। हम हैं सभी राजा। हम जो चाहे सो करें पर उसकी खुशी पे चले, हम जो चाहे सो करें पर उसकी खुशी पे चले। रास्ता जो माने बंदी नहीं ऐसे राजा के, वरना कैसे मिलना होता सबका राजा से। हम हैं सभी राजा। पे चले, हम जो चाहे सो करें पर उसकी खुशी पे चले। रास्ता जो माने बंदी नहीं ऐसे राजा के, वरना कैसे मिलना होता सबका राजा से। हम हैं सभी राजा, हम हैं सभी राजा राज में हमारे राजा के, वरना कैसे मिलना होता सबका राजा से। हम हैं सभी राजा। सबको देता मान, वापस पाए वो सम्मान। हमको छोटा समझ दिखावा न किया राजा ने, वरना कैसे मिलना होता सबका राजा से। हम हैं सभी राजा। राजा सबको देता मान, वापस पाए वो सम्मान। हमको छोटा समझ दिखावा न किया राजा ने, वरना कैसे मिलना होता सबका राजा से। हम हैं सभी राजा। हम चले अपने मत से अंत जिसका उसके पथ पे, हम चले अपने मत से अंत जिसका उसके पथ पे। कोई ना मरेगा विफलता के भंवर में फंस के, वरना कैसे मिलना होता सबका राजा से। हम हैं सभी राजा। हम चले अपने मत से अंत जिसका उसके पथ पे, हम चले अपने मत से अंत जिसका उसके पथ पे। कोई ना मरेगा विफलता के भंवर में फंस के, वरना कैसे मिलना होता सबका राजा से। हम हैं सभी राजा, हम हैं सभी राजा राज में हमारे राजा के, वरना कैसे मिलना होता सबका राजा से। हम हैं सभी राजा। यौवन का धर्म ही है निर्बध होना, यौवन का स्वभाव ही है शासन न मानना। जो हमेशा आवेग से भरा है, आंदोलित है, वही है यौवन। और आज यौवन की महानदी अपनी चरम सीमा पर है। इसकी लहरें प्रेम के ज्वर से भरी है। यौवन यानी जवानी में दिल की उमंगें मदहोश हो जाना चाहती हैं और फिर उसी मदहोशी में डूबे रहना, बहते जाना चाहती हैं। आज हवा भी मतवाली होकर लहरों में उमंग भर रही है। सही गलत, उचित अनुचित से नितांत बेपरवाह युवा मन कहता है आज बहने दो होकर दिशाहीन, कर दो आबाद, कर दो बंधनहीन।
प्रेम ज्वार में दोनों बहेंगे, बंधन खोल दे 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 रे। भाव न भूलूंगा ना मुड़ के देखूंगा, पाल उठा दे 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 रे। प्रेम ज्वार में दोनों बहेंगे, बंधन खोल दे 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 रे। भाव न भूलूंगा ना मुड़ के देखूंगा, पाल उठा दे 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 रे। झोंके हवा के लहरें उठाए, हृदय डोले रे डोले रे डोले रे। झोंके हवा के लहरें उठाए, हृदय डोले रे डोले रे डोले रे। झोंके हवा के लहरें उठाए, हृदय डोले रे डोले रे डोले रे। झोंके हवा के लहरें उठाए, हृदय डोले रे डोले रे डोले रे। पगले ओ नवे भोला दिशाए, पगले ओ नवे भोला दिशाए। पाल उठा दे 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 रे। प्रेम ज्वार में दोनों बहेंगे, बंधन खोल दे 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 रे। भाव न भूलूंगा ना मुड़ के देखूंगा, पाल उठा दे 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 रे। झोंके हवा के लहरें उठाए, हृदय डोले रे डोले रे डोले रे। पगले ओ नवे भोला दिशाए, पाल उठा दे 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 रे। इसी यौवन का एक और रूप दिखा है गुरुदेव के अगले गीत में, जहां ये यौवन अपने ही नशे में मतवाला भागता जाता है एक अबोध गति से। कभी बंधनहीन पंछी के साथ हो जाता है, तो कभी निर्भद सावन की धाराओं के साथ। कभी है वो जल के भरे बादलों के जैसा, तो कभी जंगल की लहकती आग सा। यौवन सारी बाधाओं को हंसी में उड़ाकर कर देता है बेमानी। उमंग, कल्पना और असीम उत्साह के बल पर वो अपने सपनों को साकार करने की दिशा में निर्द्वंद भाव से बढ़ता है। वो बंधनहीन है, फिर भी अपने आसपास की सारी गतिविधियों से जुड़ा है और साथ ही सब कुछ से मुक्त भी। ऐसे में हृदय गा उठता है अनायास ही। जैसे वन का छोटा पंछी मन के आनंद मेरे, हरे रे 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 मुझे मुक्त कर दे रे। जैसे वन का छोटा पंछी मन के आनंद मेरे, हरे रे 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 मुझे मुक्त कर दे रे। सावन धारा भारी तोड़े सीमा सारी, सावन धारा भारी तोड़े सीमा सारी। बादल पवन डाको जैसे गगन को लुटेरे, हरे रे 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 मुझे बांध के कौन रखे रे। जैसे वन की अग्नि नाचे सारा कानन घेरे, हरे रे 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 मुझे बांध के कौन रखे रे। वज्र वेग जैसा गर्ज मेघ ऐसा, वज्र वेग जैसा गर्ज मेघ ऐसा। अट्टहास सारे विघ्न बाधा चीर दे रे, हरे रे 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 मुझे मुक्त कर दे रे। जैसे वन का छोटा पंछी मन के आनंद मेरे, हरे रे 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 मुझे मुक्त कर दे रे। वज्र वेग जैसा गर्ज मेघ ऐसा, वज्र वेग जैसा गर्ज मेघ ऐसा। अट्टहास सारे विघ्न बाधा चीर दे रे, हरे रे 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 मुझे मुक्त
जैसे वन का छोटा पंछी मन के आनंद मेरे, हरे रे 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 मुझे मुक्त कर दे रे। हरे रे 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 मुझे मुक्त कर दे रे, जैसे वन का छोटा पंछी मन के आनंद मेरे, हरे रे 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 मुझे मुक्त कर दे रे। आज का ये एपिसोड अब यही समाप्त हो रहा है, क्योंकि घड़ी का कुछ ऐसा ही इशारा है। अगले सप्ताह इसी दिन इसी समय हम फिर आएंगे, लेकर आपके लिए गुरुदेव के कुछ और नए गीत। तब तक के लिए दिव्या दत्ता का प्यार भरा नमस्कार।